हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम चार्जिंग जैक लगाना सीखेंगे। 5 पिन चार्जिंग जैक को किस तरीके से लगाया जाता है इस वीडियो में बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चार्जिंग जैक की पिन्स पर पहले हल्का सा फ्लक्स लगाएं। सोल्डर जब मेल्ट होने लग जाए तो जैक को निकालें। जैक को ज़बरदस्ती ना खींचें। ज़बरदस्ती खींचने से क्या होता है, उसके प्रिंट कई बार निकल जाते हैं। तो जब जैक अच्छी तरह मेल्ट हो जाए जब भी हम उसको निकालेंगे। मेल्ट हो गया है, अब हम इसे उठा रहे हैं। पिनों पर हल्का सा फ्लैक्स लगाएं। दोस्तों, ये 5 पिन जैक्स है। पिन को अच्छी तरह से साफ करें। पिन को रगड़े नहीं। रगड़ने से क्या होता है, प्रिंट खराब होते हैं। बिल्कुल आराम से इसको निकालें। साइड्स के जो लॉक हैं उनको अच्छी तरह से खोलें। ये अगर अच्छी तरह खुले होंगे तभी आपका जैक अच्छी तरीके से लगेगा। इनको क्लीनर से अच्छी तरीके से साफ करें। जितना अच्छे से क्लीनर से साफ करेंगे प्रिंट उतने ही अच्छे तरीके से साफ होंगे आपके। दोस्तों, इसके पिन्स बनाने के लिए हल्का सा पहले फ्लक्स लगाएं। ज़्यादा फ्लक्स नहीं लगाना है, हल्का सा फ्लक्स लगाएं। पीपीडी 138 में यूज़ कर रहा हूँ इनके पिन्स बनाने के लिए। ये 5 पिन जैक है। आप मेरे को कमेंट्स करना, मैं इनकी पिन्स की डिटेल्स भी बताऊंगा एक नई वीडियो के अंदर। इन पर कितनी जीआरस आते हैं, कितने वोल्टेज आते हैं, आप मेरे को कमेंट्स कीजिए। पिन को अच्छी तरह क्लीनर से साफ करें। जैक लगाने के लिए हल्का सा फ्लक्स लगाएं। हाँ, तो हम जैक लगाते हैं। जैक को हल्का सा पकड़ के रखें। आयरन की जो बिट होती है कोने कोने की, सिर्फ हल्का सा उसे टच करें। आपकी ये पिनें मेल्ट हो जाएंगी और ऑटोमेटिकली चिपक जाएंगी। इसकी जो लेग्स होती हैं उसे हम सोल्डर से पक्का कर लेंगे। तो दोस्तों, आपने देखा जैक लग चुका है। इसे हम क्लीन करेंगे क्लीनर से। अच्छे तरीके से क्लीनर से क्लीन करें। तो फ्रेंड्स, देखा आपने, ये जैक लग चुका है। तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे को लाइक करें, सब्सक्राइब करें